गत किछि दिन कथा देखा तेज राज्य में कालबैशाखी जनित वर्षा सक्रिय रही एवं राज्य में विभिन्न स्थान में वर्षा होउछि विशेषकर ट्विन सिटी कथा जदि आज कहबा तेबे सकाळु पाग कोहला रहितबा बेले विभिन्न स्थान में वर्षा होइथिला एवं आज आसंता 24 घंटा पाई अलर्ट जारी करा जायछि अर्थात जेहेतु कालबैशाखी सक्रिय रही एवं आउ गोटे ट्रपलाइन सृष्टि हेबार संभावना रही जार प्रभाव में वर्षा हेबो एवं आसंता 24 घंटा पाई ओडिशार समस्त जिला को अलर्ट जारी करा जायछि अर्थात 6 जिला को ऑरेंज अलर्ट एवं 24 जिला को येलो अलर्ट जारी करा जायछि 6 जिला मध्य आपण जदि देखिबे तबले सुंदरगढ़ केउंझर कंधमाल बौद्ध अनुगुल संबलपुर ए सब जिला गुड़िकर प्रबल अति प्रबल व भीषण वर्षा हो पारे एवं बिजुली घड़घड़ी सहित वज्रपात हेबार मध्य संभावना रहुछि जेंति ऑरेंज अलर्ट जारी करा जायछि एवं पवन बेग मध्य से समय अधिक रहिबो जमती आप 50 रु 60 किलोमीटर बेगर घंटा प्रति पवन बही पारे जो सतर्क रही सूचना दि जाऊँगी जदि देखा एपटे 24 जिला को येलो अलर्ट दि जाइए प्रबल वर्षा नहीं कि जदिओ सबु स्थान में वर्षा हेब कि नहेब से कहीहब ना किंतु 24 जिला को येलो अलर्ट 6 जिला को ऑरेंज अलर्ट जारी करा एवं जो 24 जिला को येलो अलर्ट जारी करा से समय पवन बेग अधिक बिजुली घड़घड़ी अधिक जो सतर्क रहा गत किछि दिन कथा देखा तेज राज्य में कालबैशाखी जनित वर्षा सक्रिय रही एवं राज्य में विभिन्न स्थान में वर्षा होउछि विशेषकर ट्विन सिटी कथा जदि आज कहबा तेबे सकाळु पाग कोहला रहितबा बेले विभिन्न स्थान में वर्षा होइथिला एवं आज आसंता 24 घंटा पाई अलर्ट जारी करा अर्थात जेहेतु कालबैशाखी सक्रिय रही एवं आउ गोटे ट्रपलाइन सृष्टि हेबार संभावना रही जार प्रभाव में वर्षा हेबो एवं आसंता 24 घंटा पाई ओडिशार समस्त जिला को अलर्ट जारी करा अर्थात 6 जिला को ऑरेंज अलर्ट एवं 24 जिला को येलो अलर्ट जारी करा 6 जिला मध्य आपण जदि देखिबे तबले सुंदरगढ़ केउंझर कंधमाल बौद्ध अनुगुल संबलपुर ए सब जिला गुड़िकर प्रबल अति प्रबल व भीषण वर्षा हो पारे एवं बिजुली घड़घड़ी सहित वज्रपात हेबार मध्य संभावना रहुछि जेंति ऑरेंज अलर्ट जारी करा एवं पवन बेग से समय अधिक रहिबो जमती आप 50 रु 60 किलोमीटर बेगर घंटा प्रति पवन बही पारे जो सतर्क रही सूचना दि जाऊँगी जदि देखा एपटे 24 जिला को येलो अलर्ट दि जाइए प्रबल वर्षा नहीं कि जदिओ सबु स्थान में वर्षा हेब कि नहेब से कहीहब ना किंतु 24 जिला को येलो अलर्ट 6 जिला को ऑरेंज अलर्ट जारी करा एवं जो 24 जिला को येलो अलर्ट जारी करा से समय पवन बेग अधिक बिजुली घड़घड़ी अधिक जो सतर्क रहा गत किछि दिन कथा देखा तेज राज्य में कालबैशाखी जनित वर्षा सक्रिय रही एवं राज्य में विभिन्न स्थान में वर्षा होउछि विशेषकर ट्विन सिटी कथा जदि आज कहबा तेबे सकाळु पाग कोहला रहितबा बेले विभिन्न स्थान में वर्षा होइथिला एवं आज आसंता 24 घंटा पाई अलर्ट जारी करा अर्थात जेहेतु कालबैशाखी सक्रिय रही एवं आउ गोटे ट्रपलाइन सृष्टि हेबार संभावना रही जार प्रभाव में वर्षा हेबो एवं आसंता 24 घंटा पाई ओडिशार समस्त जिला को अलर्ट जारी करा अर्थात 6 जिला को ऑरेंज अलर्ट एवं 24 जिला को येलो अलर्ट जारी करा 6 जिला मध्य आपण जदि देखिबे तबले सुंदरगढ़ केउंझर कंधमाल बौद्ध अनुगुल संबलपुर ए सब जिला गुड़िकर प्रबल अति प्रबल व भीषण वर्षा हो पारे एवं बिजुली घड़घड़ी सहित वज्रपात हेबार मध्य संभावना रहुछि जेंति ऑरेंज अलर्ट जारी करा एवं पवन बेग से समय अधिक रहिबो जमती आप 50 रु 60 किलोमीटर बेगर घंटा प्रति पवन बही पारे जो सतर्क रही सूचना दि जाऊँगी जदि देखा एपटे 24 जिला को येलो अलर्ट दि जाइए प्रबल वर्षा नहीं कि जदिओ सबु स्थान में वर्षा हेब कि नहेब से कहीहब ना किंतु 24 जिला को येलो अलर्ट 6 जिला को ऑरेंज अलर्ट जारी करा एवं जो 24 जिला को येलो अलर्ट जारी करा से समय पवन बेग अधिक बिजुली घड़घड़ी अधिक जो सतर्क रहा